नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सतनाम कुमार और मैं अपने YouTube चैनल इलेक्ट्रो केयर पे आपका स्वागत करता हूं। आज जो मैं वीडियो लेके आया हूं, इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको IFB डिशवॉशर में जो F2 एरर आता है वो किस चीज़ का आता है और इसे कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने इस मशीन को अभी रीसेट प्रोग्राम पे लगाया हुआ था, तो ये 1 मिनट के बाद कंप्लीट हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो डिस्प्ले पे F2 एरर शो कर गया है और सारी LEDs जो है वो ऑन हो गई हैं। तो इसका मतलब F2 जो है वो ड्रेनेज का है कि पानी नहीं ड्रेन हो रहा। सबसे पहले हमें डिशवॉशर के अंदर जो फ़िल्टर लगे होते हैं, जो फाइन फ़िल्टर है, माइक्रो फ़िल्टर है और कोर्स फ़िल्टर लगा हुआ है, उसे साफ़ करना अच्छी तरह निकाल के, कहीं कोई ब्लॉकेज तो नहीं है। उसके बाद जो मशीन के पीछे जो ड्रेन होज लगी है उसे हमें फ्लोर पर अच्छी तरह बिछा देना है और पाइप के अंदर से देखना है कि जो पानी है डिशवॉशर में वो बाहर निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। अगर नहीं निकल रहा है इट मीन्स कहीं ब्लॉकेज है, और अगर निकल गया पानी सारा, जैसे पानी सारा निकल गया है, तो इट मीन्स इसमें कोई ब्लॉकेज नहीं है। जो ड्रेन पंप है उस पर सप्लाई नहीं आ रही या फिर ड्रेन पंप वर्क नहीं कर रहा है। तो डिशवॉशर को लटा लेंगे हम, नीचे का जो बेस है उसे हम ओपन करेंगे। इसमें कोई स्क्रू नहीं लगा होता, सिर्फ लॉक लगे होते हैं, तो इन्हें आपने स्क्रू ड्राइवर की सहायता से ऐसे खोल लेना है। तो ईजी है, आराम से खोलिएगा, कहीं कोई लॉक टूटे ना। उसके बाद आपने ड्रेन पंप चेक करना है। ये ड्रेन पंप लगा हुआ है, ड्रेन पंप की जो सप्लाई है उसे उतार कर आपने मल्टीमीटर की सहायता से चेक करना है कि जो ड्रेन पंप है वो ठीक है या नहीं ठीक है। तो दोनों थिम्बल्स पे आपने मल्टीमीटर की वायर लगा के चेक करना है। ये हमने थिम्बल लगाई और ये मल्टीमीटर पे कंटिन्यूटी आ रही है। इट मीन्स आपका जो पंप की जो कॉइल है वो वर्क कर रही है। तो जहाँ तो पंप में कुछ फंसा हुआ है, जो पानी ड्रेन नहीं हो रहा, तो हम पंप को खोल लेंगे। पंप को थोड़ा सा मूव करेंगे निचली साइड और ये पंप आपका जो है वो खुल जाएगा अंदर से। और पंप को खोलने के बाद आप देखिए कि यहाँ से हमने पंप को खोला है वहाँ कुछ फंसा तो नहीं है। आप पंप का फ़ैन भी अच्छी तरह से चेक कर सकते हैं, साफ़ कर दीजिए। और जहाँ से हमने पंप को खोला वहाँ पे भी आप हाथ से चेक कर लें कि कहीं कुछ फंसा तो नहीं है। और उसके बाद हमने कॉइल को दोबारा फिर चेक करेंगे, बाहर रख के भी एक बार। और हमने मल्टीमीटर से फिर चेक किया पंप को साफ़ करने के बाद, तो मल्टीमीटर पे ये सप्लाई बिल्कुल ठीक आ रही है, इसकी कंटिन्यूटी। अगर आप मल्टीमीटर से भी श्योर ना हो तो आप डायरेक्ट सप्लाई दे सकते हो। 220 वोल्टेज पे वर्क करता है ये। तो हमने सप्लाई भी दे के डायरेक्ट भी दी है इसको। तो ये फ़ैन हमारा जो चल पड़ा है, जो पंप है वो वर्क कर रहा है। तो पंप में कुछ फंसा हुआ था हल्का सा ये फ़ैन के अंदर, तो वो मैंने साफ़ कर दिया था। तो अगर पंप ना चले तो आप पंप रिप्लेस कर सकते हो इसी तरह। या फिर अगर पंप ठीक है, सब कुछ ठीक है, चल रहा है, और तभी आप मशीन को चेक करते हैं तो आपका डिशवॉशर ना चले, तो उसको आप उस पर सप्लाई चेक कर सकते हो, पावर बोर्ड से सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही। तो वो भी आप मल्टीमीटर की सहायता से चेक कर सकते हो अच्छी तरह, जो पंप पे ये वायर्स आ रही हैं उससे। और उसके बाद पंप को दोबारा फिट कर दिया हमने और सप्लाई लगा दी है। उसके बाद जो कवर है वो भी हम वैसे ही फिट कर देंगे जैसे हमने पहले खोला। अब हम डिशवॉशर की पावर ऑन करेंगे और कोई भी शॉर्ट प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे, डिशवॉशर के अंदर पानी फिल करेंगे और उसके बाद हम लोग पानी को ड्रेन करके चेक करेंगे। तो मैंने 30 मिनट का प्रोग्राम लगा के स्टार्ट किया डिशवॉशर को, और ये 2 मिनट के अंदर इसमें पानी फिल हो गया है। तो डिशवॉशर हमारा वर्क कर रहा है। अब हम इसे पॉज करके दोबारा रीसेट पे ले जाएंगे ताकि हम पानी चेक कर सकें कि ड्रेन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो जस्ट स्टार्ट कर देंगे रीसेट पे करके। 1 मिनट का टाइम आता है डिस्प्ले पे। तो 1 मिनट में ये पानी ड्रेन होने के बाद डिस्प्ले पे 0 शो कर देता है, और अगर पानी ना ड्रेन हो तो फिर से वो F2 शो करेगा। तो हम चेक कर रहे हैं ये पानी तो ड्रेन हो रहा है अच्छी तरह डिशवॉशर में से। और ये डिस्प्ले पे भी हम चेक करेंगे अभी कि हमारा प्रोग्राम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब